दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का एम के इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसा कि आपने अभी देखा है, ये बिग टावर है, लेकिन इसमें लोगो तो अजंता का लगा हुआ है, लेकिन ये सेकंड करके आता है मार्केट में। और इसमें क्या प्रॉब्लम है, आपने देखा है, जो जब भी हम ब्लूटूथ ऑक्स पे या एफएम पे लगाते हैं तो इसमें एक बादल गरजने की आवाज़ आ रही है। तो इस सिचुएशन में दोस्तों जो स्पेयर पार्ट्स ख़राब होता है, जो हमारा आईसी होता है वो ख़राब रहता है। लेकिन आईसी ख़राब होने के बावजूद और हमारा क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है, इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे। इसमें देखिए, जो कैपेसिटर पे मैं हाथ दे करके देख रहा हूँ, वैसे कभी कभी फुला हुआ कैपेसिटर रहेगा तो भी आपका जो है सप्लाई इसमें कमज़ोर आएगी, तो इस तरह से प्रॉब्लम आएगा। कभी कभी आपका जो है आईसी हीट करेगा, आईसी ख़राब रहेगा तब भी ये प्रॉब्लम आएगा। कभी कभी आपका जो सप्लाई में रेक्टिफायर ब्रिज है उसमें अगर हीटिंग आएगी, या कोई रेक्टिफायर आपका जो है किसी तरह से शॉर्टिंग चल रहा है, या फिर ऑन करते वक्त में ऑन होने के बाद में सेट भी चल रहा है, लेकिन रेक्टिफायर में कहीं न कहीं कुछ दिक्कत आ जाती है, तो फिर इस तरह से प्रॉब्लम आता है, ऐसी आपका फूकता है। लेकिन जो इसमें प्रॉब्लम है ऐसी फूकने का, वो क्या प्रॉब्लम है वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं ऐसी के ऊपर में सप्लाई चेक कर पा रहा हूँ, जो कि हमारा पिन नंबर 5 पे जो है 20-30 का ऐसी लगा हुआ है। तो पिन नंबर 5 पे हमें 28, 29, 30 वोल्ट के आसपास, 26 वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए। तो इस पे मैं अभी जहाँ तक चेक कर पा रहा हूँ दोस्तों, मुझे सभी पिन पे जो है, सभी ऐसी पे जो है, मुझे पिन नंबर 5 पे सप्लाई पहुँच रही है। और जो सप्लाई का कंटिन्यूटी है, सभी पे 29-30 वोल्ट के आसपास डीसी सप्लाई मिल रही है। तो सबसे पहले हम इसका आईसी चेंज करेंगे और उसके बाद हम इसमें आपको दिखाएंगे जो इसमें और एक प्रॉब्लम हुआ है, जिस वजह से ये ऐसी बार बार इसमें फूकता है। और ऐसी जो फूकने का रीज़न है, कुछ ऐसा भी हो सकता है जो आपका कभी कभी हीट सिंक में, अगर हीट सिंक आपका पतला रहेगा, ज़्यादा मोटा साइज़ का नहीं रहेगा, तो भी इस तरह से प्रॉब्लम होता है। लेकिन ये आप देखिए, यहाँ पे मैंने अभी एक पीएफ देखा है, जो कि पीएफ इसमें जो है उसमें छेद हो रखा है। जो पीएफ हमारा सिस्टम कंट्रोलिंग के ऊपर में लगा हुआ है, जहाँ पे साउंड कंट्रोलिंग ऐसी लगा हुआ है, यहाँ पे एक पीएफ है। मैं निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ। और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को लाइक करें। और ये आप देखिए, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ इसको, और ये आप देखिए, इसमें यहाँ पे एक छेद हो रखा है पीएफ में। तो ये नंबर इसका है 2A224J। तो इस नंबर का मैं दूसरा पीएफ इसमें लगाऊंगा, ये आप देख सकते हैं। और उसके बाद में हमारा जो आईसी है वो भी मैं चेंज करूंगा, आईसी भी लगाऊंगा, क्योंकि मैंने 20-30 का चारों आईसी, और मैंने पहले के वीडियो में भी आपको बता रखा है कि दोस्तों जब भी इस तरह का फॉल्ट आता है तो एक आईसी नहीं चेंज करना है, 2 आईसी नहीं चेंज करना है, चारों के चारों आईसी चेंज कर देना है। हालांकि जो कारीगर हैं उनको तो पता ही होगा कि इस आईसी का रेंज क्या होता है मार्केट में, तो बताना मैं कोई ज़रूरत नहीं समझता। तो ये देखिए, मैं चारों ऐसी इसका बराबर ले लिया है 20-30 का, और इसको फटाफट मैं चेंज कर लेता हूँ, क्योंकि चेंज करते वक्त थोड़ा टाइम लगता है, खोलते वक्त टाइम लगता है, तो मैं वहाँ पे वीडियो थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट्स करें, और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह से नए नए जानकारी के साथ में, टेक्नोलॉजी के साथ में आता रहता हूँ मैं अपने चैनल के माध्यम से। तो चलिए, मैंने ऐसी लगा दिया है, और एक बार इसको थिनर से अच्छी तरह साफ़ करके और फिर मैं सेट को ऑन करके आप सभी के बीच दिखाता हूँ कि जो मेरा वो बादल गरजने की आवाज़ थी वो मेरा ठीक हुआ कि नहीं। कुछ फॉल्ट ऐसा भी होता है दोस्तों जो आपको आँखों से नहीं दिखेगा,
तो आपको गेस करके जो है उसको काम करना होता है। कुछ मीटर से आपको पता चल जाएगा, कुछ आपको जो है आंखों से दिख जाता है फॉल्ट। तो चलिए मैंने लगा दिया है और आप सुन सकते हैं आवाज़ हमारा कंप्लीट है। तो अब हमारा जो है सिस्टम ओके हो गया। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कमेंट्स करें और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर से मिलते हैं आप सभी दोस्तों से नए जानकारी के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।